के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। अजमेर किशनगंज थाना क्षेत्र में ऑनलाइन ठगी का मामला। ओटीपी पूछकर खाते से निकाले 44,200 रुपए। अजमेर किशनगंज थाना क्षेत्र में सीएलजी कटिंग मशीन की रिपेयर के लिए ऑनलाइन शिकायत दर्ज कराना एक व्यक्ति को भारी पड़ गया। ठग ने ओटीपी पूछकर खाते से 44,200 रुपए विड्रॉल किए। जी सर, क्या मामला दर्ज हुआ है और किसने कराया है? कल शाम को दिनांक 30/4 को ये श्री अरुण कुमार जी गोदा ये थाने पर उपस्थित हुए और उन्होंने एक रिपोर्ट दर्ज कराई कि मैंने सीएलजी कटिंग मशीन रिपेयरिंग के बारे में कोई जानकारी ली। मैं किसी रॉन्ग साइड में वो ऐप में चला गया और मैंने शिकायत दर्ज करने ऐप में चला गया। ऐप में मैंने शिकायत दर्ज करी तो उन्होंने मेरे से ओटीपी नंबर वगैरह मांगे तो मैंने ओटीपी नंबर दे दिए। उसके बाद में थोड़ी देर बाद उसको पता चला कि मेरे अकाउंट से 44,215 रुपये निकल गए। इस रिपोर्ट में दर्ज करी। इस रिपोर्ट पर हमने 420 में मुकदमा दर्ज करके और अनुसंधान। किस बैंक में था अकाउंट इनका? ये बैंक उन्होंने लिखा है नहीं है ऐप में। ऑनलाइन शिकायत दर्ज करी थी। ठीक है। ऑनलाइन शिकायत करने के बाद उसके अकाउंट में पैसे गए हैं। आपका नाम? बुदाराम सब इंस्पेक्टर थाना किशनगंज अजमेर। समिति और भगवान फाउंडेशन के 13वें स्थापना दिवस पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। के अवसर पर दोनों संस्थाओं के संयुक्त तत्वाधान में रविवार को पुष्कर रोड स्थित विद्यापति ब्लड बैंक पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। रक्तदान शिविर की जानकारी देते हुए विप्र फाउंडेशन के जिला अध्यक्ष कपिल व्यास ने बताया कि संस्था के 13वें स्थापना दिवस पर के अवसर पर राजस्थान सहित संपूर्ण भारतवर्ष में 13,000 यूनिट रक्त संग्रहित करके 110 रक्तदान शिविर आयोजित किए गए। इसी क्रम में अजमेर में भी रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। रक्तदान शिविर में ब्राह्मण समाज के कई गणमान्य और समाज के प्रतिष्ठित लोग मौजूद रहे, जिन्होंने रक्तदान महादान की परिकल्पना को ध्यान में रखते हुए जरूरत के समय रक्तदान जरूरतमंद को उपलब्ध हो सके, इसी भावना के तहत सभी भगवान परशुराम जयंती समिति एवं विप्र फाउंडेशन के 13वें स्थापना दिवस पर आज राजस्थान सहित पूरे देश में 13,000 यूनिट ब्लड डोनेशन के निमित्त 110 कैंप लगाए गए हैं। उसमें अजमेर में विद्यापति ब्लड बैंक पुष्कर रोड पर कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा रक्तदान का। अभी कितने यूनिट डोनेशन हो चुका है? करीबन अभी स्टार्ट हुआ, आधा पौन घंटा हुआ कार्यक्रम को। 7-8 यूनिट रक्तदान डोनेट हो चुका है और एक स्वस्थ व्यक्ति को ब्लड डोनेट करना चाहिए, क्योंकि ब्लड किसी का जीवन, किसी के परिवार के 3 से 4 सदस्यों को ये एक नवजीवन देता है। किसी के माँ, पत्नी, बच्चे, ना जाने किसको रक्त लगता है तो परिवार में एक खुशियों का माहौल रहता है और उनकी ज़रूरतें भी पूरी होती है। मैसेज ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा एक स्वस्थ व्यक्ति को रक्तदान करना चाहिए, क्योंकि कई ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जैसे ब्लड डिसऑनर, उसमें जैसे महिला जो गर्भवती महिलाओं में रक्त की कमी का होना, कैंसर पेशेंट्स, सर्जरी के पेशेंट्स और ये जो थैलीसीमिया या एनीमिया, थैलीसीमिया, इस टाइप के जो जिनको वर्ष भर जीवन भर रक्त की ज़रूरत पड़ती है, तो कहीं ना कहीं रक्त देने से एक डोनर को आत्मसंतुष्टि मिलती है कि मेरे शरीर से मैंने कुछ दिया है। और इसका भी एक क्राइटेरिया है कि कम से कम 18 वर्ष की उम्र होनी चाहिए, मैक्सिमम 65 वर्ष की उम्र होनी चाहिए, 12.5% हीमोग्लोबिन होना चाहिए और 45 किलो के लगभग उसका वेट होना चाहिए। अगर ये नॉर्म्स कंप्लीट कर रहा है और स्वस्थ व्यक्ति है तो उसे ब्लड डोनेट करना चाहिए। ब्लड डोनेट करने से क्या है, आयरन का एक्सेस होता है वो मेंटेन रहता है और ब्लड एक स्वस्थ व्यक्ति में एक
सतत प्रक्रिया होती है जो ये एक मेंटेन रहता शरीर। आपका नाम और पता? विप्र फाउंडेशन जिलाध्यक्ष कपिल व्यास। रमजान माह के 28वें रोजा पर खादिम टूरिस्ट बंगले में विशाल सर्वधर्म रोजा इफ्तार पार्टी का आयोजन किया गया। के संयोजक पार्षद नरेंद्र तुनवाल ने बताया कि खुदा की इबादत के 28वें रोज विशाल सर्वधर्म रोजा इफ्तार का आयोजन किया गया, जिसमें अजमेर शहर के कई गणमान्य राजनीतिक, प्रशासनिक और सामाजिक संस्थाओं के लोग मौजूद रहे, जिन्होंने रमजान के इस पावन माह में रोजा इफ्तार पार्टी की शिरकत कर आपसी भाईचारे का संदेश दिया। उन लोगों ने बताया कि वहां सर्वधर्म रोजा इफ्तार पार्टी के सभी अतिथियों का दस्तकबारी कर स्वागत किया गया। देश व प्रदेश में अमन, चैन एवं वैश्विक महामारी कोविड-19 से निजात लेने हेतु दुआ की गई। इस अवसर पर दिलशद साबरी एवं इरशद साबरी ने सूफी कव्वालियां पेश की। खादिम होटल में रखा गया है। आज सभी रोज़ादारों को यहाँ आमंत्रित किया गया है और भाईचारे के पैगाम को देते हुए सभी युवाओं ने साथ मिलकर ये रोज़ा इफ्तार पार्टी की है। विशेषकर जो पवित्र महीना है, पाक महीना है रमज़ान का, इसमें पूरा एक महीना इबादत करने के बाद 1-2 या दिन बाद में ही ईद मनाई जाएगी, खुशियाँ मनाई जाएगी। हम सब लोग इस हिंदुस्तान में भाईचारे से रहें, यही पैगाम देना चाहेंगे सभी युवा साथी। पहली बार ये आयोजन हम सभी के द्वारा किया गया है और हमें खुशी है कि इस प्रोग्राम में सभी की जानिब से, सबके सहयोग से इस प्रोग्राम को किया गया। खास बात यह रही कि महिलाएं, बच्चे, रोज़ादार सभी धर्म के इसमें लोग सम्मिलित हुए और हम लोग सब यही कहना चाहेंगे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हम सब हैं भाई भाई। इस पैगाम के साथ में आज की रोज़ा इफ्तार की गई है। आपका नाम? नरेंद्र तुनवाल, वार्ड 62 से पार्षद। अजमेर के रामगंज थाना पुलिस ने रेलवे अस्पताल के यहां पर्स की लूट करने वाले आरोपी को किया गिरफ्तार। रामगंज थाना पुलिस के रेलवे अस्पताल के यहां पर्स की लूट मार करने वाले आरोपी को किया गिरफ्तार। टीवी पुलिस के आरोपी भुनाभाई निवासी विश्वजीत को किया गिरफ्तार। आरोपी के साथ देने वाला आरोपी है फरार। पुलिस को लूटा हुआ माल बरामद। न्यायालय ने आरोपी को जेल भेजा। ये 28 तारीख की रात्रि की बात है। हीरानंद चैनानी अपनी पत्नी के साथ जा रहे थे अपने घर पे, तो रेलवे हॉस्पिटल के पास में फुट ओवरब्रिज के नीचे विश्वजीत नाम का लड़का और उसके साथ में एक लड़का और था। ये दोनों ने उसके मोबाइल और पर्स छीन लिया। उसके बाद में तुरंत IPS महोदय को, शंकर देव जी को सूचना मिली। पूरी टीम हमारी सक्रिय हुई। सेकेंड डे इसको हमने गिरफ्तार किया। भुनाभाई से माल बरामद कर लिया गया है। दूसरा साथी की तलाश जारी है। क्या नाम है आरोपी का? रहता है आरोपी विश्वजीत है, भुनाभाई का रहने वाला है। पहले ये लोहा खान में रहता था। एक इसका दोस्त अभी तक फरार है, उसकी तलाश जारी है। पूर्व में और कोई मामले के? इसके खिलाफ नहीं, इसके साथ में जो उसके खिलाफ काफ़ी मामले हैं, इसके खिलाफ नहीं है। किस तरह की लूट को अंजाम देते थे? ये मोटरसाइकिल पे महिला कोई जा रही है स्कूटी पे, उनका पीछा करके लूट करते हैं। क्यों करते थे? रेकी करके वारदात को अंजाम देते थे ये लोग? ये अभी रेकी तो नहीं कह सकता मैं इसको, परंतु इसके साथ में जो लड़का है उसके पूर्व के मुकदमे काफ़ी दर्ज हैं। इसके पहला ही मुकदमा है। आपका नाम और पद बताओ? मनीराम एसाई, रामगंज। तो कोई वजह बेरोजगार हैं, कोरोना का धंधा इनके पास है नहीं, तो अपने आप रोजमर्रा की जो आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति करने के लिए अपराध जगत में उतर गई। जैसे आज जैसे करा दिया इनको। ब्यावर में घर के बाहर खड़ी कार में कांच तोड़कर चुरा ले गए सामान। फिर ब्यावर से घर के बाहर खड़ी कार को तोड़-फोड़ कर कांच तोड़कर चुरा ले गए सामान। सुने मकान में चोरी की वारदातों को साथ-साथ अब शहर के घरों में भी वाहन के खड़े वाहनों की तोड़फोड़ तथा सामान चोरी की वारदातें सामने आ रही है। अज्ञात बदमाश घर के बाहर खड़ी लग्जरी कारों को चुराने का प्रयासरत रहे हैं एवं सफल नहीं होने पर गाड़ियों की तोड़फोड़ कर सामान चुरा रहे हैं। ब्यावर में संयुक्त ट्रेड यूनियन समिति ने मनाया मजदूर दिवस। ब्यावर से संयुक्त ट्रेड संघर्ष समिति ने मनाया मजदूर दिवस। स्वामी कुमारानंद जी की मूर्ति पर माल्यार्पण कर किया नमन।
शहर में रविवार को संयुक्त ट्रेड यूनियन संघर्ष समिति की ओर से मजदूर दिवस मनाया गया। इस दौरान महालक्ष्मी मिल स्थित टेक्सटाइल लेबर यूनियन कार्यालय पर कार्यक्रम का आयोजित NSUI की प्रदेश स्तरीय बैठक मजदूर दिवस संगोष्ठी को लेकर NSUI के प्रदेश स्तरीय बैठक रविवार को प्रदेश अध्यक्ष अभिषेक चौधरी की अध्यक्षता में आयोजित की गई। प्रदेश स्तरीय कार्य समिति की बैठक छात्र संघ चुनाव की तैयारियों को लेकर चर्चा की गई। रविवार को NIS के प्रदेश स्तरीय बैठक का आयोजन रखा गया। प्रदेश स्तरीय कार्य समिति बैठक की जानकारी देते हुए NIS के प्रदेश अध्यक्ष अभिषेक चौधरी ने बताया कि प्रदेश स्तरीय कार्य समिति की बैठक छात्र संघ चुनाव की तैयारियों को लेकर चर्चा की गई व साथ ही आगामी दिनों में NSUI के कार्य को लेकर दिशा निर्देश प्रदान किए गए। साथ ही मजदूर दिवस के उपलक्ष्य में मजदूरों का सम्मान भी किया गया और उक्त कार्यक्रम में NSUI के समस्त जिला अध्यक्ष पदाधिकारी कार्यकर्ता ने काफी संख्या में भाग लिया। NIS के जिला अध्यक्ष फरहान खान ने बताया कि उक्त बैठक को लेकर सभी छात्रों ने एक उत्साह एवं खुशी व्यक्त है क्योंकि काफी समय के अंतराल में NSUI जिला स्तरीय बैठक का आयोजन अजमेर में किया जा रहा। पुष्कर में 3 कार आपस में भिड़ी, ब्रह्मा मंदिर के दर्शन करके लौट रहे थे श्रद्धालु। पुष्कर 3 कार आपस में भिड़ी, हर्बल गार्डन के सामने हुआ एक्सीडेंट। ब्रह्मा मंदिर के दर्शन कर लौट रहे श्रद्धालु 2 कार आपस में जा रही थी, तभी पीछे से तेज रफ्तार की कार से पीछे से टक्कर मारी जिसमें आगे चल रही 2 कार ब्रेकर के पास आकर धीरे धीरे रफ्तार से अजमेर की ओर जाते समय पीछे से आ रही तेज रफ्तार की कार ने टक्कर मार दी। गनीमत ये रही कि किसी प्रकार की जनहानि नहीं हुई। सूचना मिलते ही पुष्कर पुलिस मौके पर पहुंची, तीनों कार के मालिकों को थाने ले गई। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज। आपकी YouTube न्यूज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर करें।